पे कुनाल लग रहा है वो भाई सीधे पूरी रेसिंग की आवाज है। 3 2 1 गो। चलो चलो। हे गाइस गुड मॉर्निंग, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो गाइस आज मैं आपको दिखाने वाला हूं एक बहुत ही क्रेजी चीज जो कि हमारे नए घर पे लगने वाली है। ये देखो भाई, वहां से लेके पूरे यहाँ तक इतना बड़ा शैंडलियर हमारे घर पे लगने वाला है भाई, नए घर पे। उसका भी फ्लेक्सिंग आई है, देखो ये चिपकेगा फिर छेद होंगे और फिर देखो इतने सारे ये जो दिख रहे हैं ना आपको, ये पूरा शैंडलियर है पूरा। ऐसे घूमेगा और ऐसे घूमेगा, मतलब देख लो लिविंग रूम में इतना बड़ा शैंडलियर पूरा वहां से यहाँ तक आ रहा है, मतलब इस वाले घर के बराबर है पूरा। देखो इतना बड़ा शैंडलियर लगेगा भाई। तो मैंने अनबॉक्सिंग करी, देखा ये तो बहुत ही बड़ा निकला, बहुत ही ज्यादा। देखो जब आएगा लगेगा तब तो भाई सबसे क्रेजी लगेगा, मुझे लगा घर में से बेस्ट ये लगेगा। ये देखो पूरा अभी आपको समझ में नहीं आएगा गाइस, क्या आप लोग समझ में आ रहा हो। ये ना ऊपर चिपकेगा पहले, ये तो भाई क्रेजी होने वाला, मजा आएगा। अच्छा 900 ये है, 900 है, सी बना हुआ है, देखो ऐसे सी बना हुआ है, ये देखो ऐसे और ऐसे, तो डिजाइन ये है इसका। 900 यहाँ पे है, 900 यहाँ पे भाई। आपस में टकराएंगे तो आवाज करेंगे। हाँ टकराएंगे तो आवाज करेंगे। हाँ कुनाली अबे क्या लाते रहते हो? गैस करो क्या होगा ये घर का कुछ होगा। हैं? घर का कुछ होगा। सोलर पैनल। क्या है? सोलर पैनल। लग तो इसके जैसे रहा है। देखने गया भी है। कहाँ? अच्छा ओ इसने भी देखा है। अच्छा क्या है? शैंडलियर। हाँ बहुत परेशान हो गई इसी आदत को देख के। स्कूल से आता बैठ जाता आगे कपड़े उतार के। कब से कह रही हूँ बुला रही हूँ, इधर इधर कपड़े चेंज करती हूँ, नहीं आ रहा है। अब देखो वहां तो देख कैसे बैठ गया ऊपर। ध्यान तो टीवी में है ना मोबाइल में। मोबाइल को चला नहीं रहा। मोबाइल को चला क्यों पता नहीं मम्मी क्या कह रही क्या नहीं कह रही, सुनो बातों को। खाली हुआ मेरा बोलना। मेरे पास सोल्यूशन है इसका। क्या सॉल्यूशन? कुनाली बुला लूं, बुला लूं, चाचा जी को बुला लूं। चाचा जी, चाचा जी आपके लिए काम है, उसको सबक सिखा दो आज, जाओ। यार सीरियस होते हैं चाचा जी यार। अबे यार ऐसे हंस के बोलोगे तो मैंने जैसे पढ़ाई के टाइम में डांट दी उसको एकदम से। यार वो चीज अलग है ना, पढ़ाई अलग चीज है, ये चीज अलग है। ना जिसका कहना नहीं मानता उसमें तो डांटना ही पड़ता है, चाहे पढ़ाई के टाइम में चाहे किसी के टाइम में। कुछ भी भाई कुनाली को ज्यादा पसंद आ गई F1 कार है, लेकिन कुछ भी कहो जी वैगन ना भाई, जी वैगन अलग ही लगती है भाई। भाई कुनाली को देखो, अपने तीनों कार लेके आ गया अंदर। कुनाली की फेवरेट कौन सी है? F1 नहीं है ना, इसीलिए। कुनाली काम करते हैं, F1 के साथ रेस करते हैं, जी वैगन की भी और मोटर ट्रक की भी। बताओ क्या लगता है कौन जीतेगी? कौन जीतेगी? F1। चलो भाई देखते हैं, मुझे लग रहा है ये जीतेगा, मोटर ट्रक जीतेगा, मुझे लग रहा है। जी वैगन थोड़ी स्लो है ये वाली, लेकिन भाई मोटर ट्रक देखो भाई कितना ऊंचा है, ये तो गाड़ी के ऊपर चढ़ जाएगा, F1 के ऊपर चढ़ जाएगा। हमें समझा फास्ट का मतलब, हमें चढ़ाने लाने का मतलब। तो चलो लेके चलते तीनों गाड़ियों को बाहर और रेस करते हैं F1 के साथ। तो गाइस फाइनली हमारी तीनों गाड़ियां लेके आ चुके हैं हम ट्रैक पे। ये देखो ये हमारा सोसाइटी का ट्रैक है हमारा, जहाँ पे हम सारी ड्रैग रेस करते हैं, सब कुछ करते हैं, एक्सपेरिमेंट वगैरह, यहाँ पे घर नहीं है। तो चलो भाई आज रेसिंग होने वाली है तीनों गाड़ियों की, मोटर ट्रक, जी वैगन और कुनाली की न्यू F1। F1 बीच में नहीं, कुनाली F1 को बीच में कर दे, कौन चलाएगा? जी वैगन। तो साइड चलाएगा मोटर ट्रक। चलो भाई तीनों भाई बैठ चुके हैं अपनी अपनी गाड़ियों में, और सबसे ज्यादा कॉन्फिडेंट यहाँ पे कुनाली लग रहा है, क्योंकि कुनाली को पता है कुनाली ने बहुत चला ली कल F1 अपनी, बहुत फास्ट है ना। वो भाई सीधे पूरी रेसिंग की आवाज है, इसकी आवाज, इसमें आवाज नहीं है, इसकी भी आवाज अच्छी है, इसमें आवाज है ही नहीं। गैस फिनिश लाइन बनाते हैं यहाँ पे बढ़िया सी। बना दी रेड लाइन है। 3 रुको मेरे तो हाथ से जानी पड़ती है। हाथ से ला दे तू, अच्छा पैर नहीं पहुंचते। चलो करें स्टार्ट, चलो 3 2 1 गो। चलो चलो भाई, कुनाली अभी सबसे आगे कुनाली है, ये देखो अभी सबसे पीछे जी वैगन। ओहो ये लाइन कुनाल जीत चुका है, सेकंड साहिल। भाई यार कब पहुंचेगा, ये तो बहुत ही स्लो है। तो भाई इतनी स्लो क्यों है ये देखो आप पहुंचे भाई। ये काम करो, सुन तुम दोनों रेस करो और ड्राइवर से चेंज कर लो। तू वो ना यार बड़ा क्यों हो गया? जब मैं छोटा था ना तब यार चीज आती नहीं थी। मैं बड़ा भाई आती तो थी। एक बार बता, जब तेरी साइकिल लेनी थी कैसे मनाया था मम्मी को, साइकिल लेनी, तो साइकिल लेनी, कितनी मुश्किल साइकिल ली थी, एक साइकिल कितनी मुश्किल सोच तू। नहीं मजे मतलब अब वो सरप्राइज होता था, पता ही होता है। तो अब ड्राइवर चेंज कर लिया हमने। 3 2 1 गो। अबे कुनाली आ गया है, कुनाली आ गया बीबी। अबे कुना ओ अरे अरे पहुंच सकते हो, पहुंच सकते हो। अरे अबे लाइन कहाँ गई? अरे प्यू जीत गया, प्यू जीत गया, प्यू जीत गया, प्यू जीत गया भाई, टक्कर थी यार। अरे पहले लो स्पीड पे थी, इसलिए चल रही थी। लो स्पीड पे थी, तो दोबारा करो, आओ दोबारा करो। 1 गो। भाई पास तो यही है। साहिल को देखो बेचारे कौन सी गाड़ी मिली है। प्लीज दादा आपकी गाड़ी ये कर सकती है क्या? ओ चल गई ओ चढ़ा दी भाई, टाइम आ गया, इसको नया ऑफ रोड दिलाना पड़ेगा। एक ना बाहर से मंगाऊं अच्छी वाली प्रॉपर रबड़ के टायर, अच्छी बॉडी जिसमें बैठ सकूं, पेट्रोल से चले तगड़ी, पर रोड निकलो 50,000 मजा भी तो आते हैं चलाने में। गाइस अब ढूंढनी है दो गाड़ियां, एक तो तगड़ी वाली ऑफ रोडर और एक इससे फास्ट वाली गाड़ी। गाइस हर वीडियो में ना पीयूष को लगती है, अब ये गाड़ी उठाया था तो इसकी गाड़ी मुंह पे गिरी, होठ कट गया पूरा, देखो अंदर से पूरा होठ कट गया इसका। आज मैं नए घर पे भी नहीं गया। गाइस काफी दिनों से बाहर नहीं गए, तो हमारा प्लान है जाने का कुछ खाने पीने के लिए, तो चलते हैं भाई। तो गाइस आ चुके हैं फाइनली, काफी टाइम